दोस्तों, एक डॉग खाना खोजते हुए गलती से एक गहरे गड्ढे में गिर जाता है। यह बेचारा भूखे प्यासे यहाँ 2 दिनों से फंसा हुआ है। आसपास के लोग इसे यहाँ से निकालने की कोशिश करते हैं पर सफल नहीं हो पाते। RRSA इंडिया रेस्क्यू टीम को जब इसके बारे में पता चलता है तो वह इस डॉग की मदद के लिए यहाँ आते हैं। टीम का एक मेंबर डॉगी को ऊपर ले जाने के लिए गड्ढे में उतरता है। डर के मारे जब डॉग इधर उधर भागने लगता है तब एक जाल की सहायता से बड़ी मुश्किल से इस डॉग को पकड़ा जाता है। जाल में फंसकर भी यह डॉग डर की वजह से इधर उधर भागने की कोशिश करता है। काफी दिक्कतों के बावजूद इस डॉग को जाल में फंसाए रखा जाता है और बाकी टीम मेंबर्स के द्वारा ऊपर खींच लिया जाता है। 2 दिनों से भूखे प्यासे और डर की वजह से यह डॉगी काफी गुस्सैल हो जाता है, इसलिए गड्ढे से बाहर खींचने के बाद जाल से भी इस डॉगी को बड़ी सावधानी से बाहर निकाला जाता है। पर जाल से छूटते ही यह डॉग दूसरी ओर भाग जाता है। दोस्तों, रेस्क्यू टीम के लिए लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।